हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पीएस तिवारी, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको खांसी से संबंधित, आँख से संबंधित एक सिंगल दवाई बताने जा रहा हूं जो दोनों का मेल है। जब भी किसी को खांसी आती है तो खांसी के संग संग आँख से पानी निकल जाता है। ये कभी कभार हुआ तो समझ में आता है, लेकिन ये अगर रूटीन बन गई है, आप डॉक्टर साहब से बोल रहे हैं कि जब हमको खांसी आती है तभी हमको आँख से पानी गिरता है, तो इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप नेट्रामूर 30 4 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लेते रहिए। 1 महीना के अंदर आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है तो हमको व्हाट्सएप में मैसेज करके आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। थैंक यू।